कंपोनेंट है बोलते आपको देखने से इधर में ऊपर में क्या है जो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट, इसको जो क्या है वाटर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट जो इसमें रह जाता है। फिर इधर में भी वाटर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट रह जाता है। फिर ये क्या है ना, ये वाला फिल बोल के हम लोग को बोलता हूँ, फिल मटेरियल, इसको फिल मटेरियल बोल के हम लोग को बोलता हूँ। फिल मतलब क्या है, हीट ट्रांसफर का जो सरफेस है उसी को हम लोग को फिल मटेरियल बोल के बोलता हूँ। मतलब फिल सरफेस और हीट ट्रांसफर सरफेस बोल के हम लोग को बोलता है इसको। ई जगह पे जो एयर एंड वाटर दोनों इन कांटेक्ट में जो ई जगह पे हो जाता है, ठीक है, इसलिए जो हीट ट्रांसफर सरफेस बोल के हम लोग इसको बोलता हूँ। फिर इधर में भी फिल मटेरियल है, इधर में भी फिल मटेरियल है। फिर इधर का जो कलेक्शन टैंक इधर में नीचे रह जाता है, मतलब कोल्ड वाटर का कलेक्शन इधर में जो रह जाता है।